खांसी और ज़ुकाम ये समस्या बहुत ही आम पाई जाती हैं। अक्सर देखा गया है कि बदलते मौसम के वक़्त ये समस्या ज़्यादा हो जाती हैं। कुछ लोग इनको ठीक करने के लिए दवाइयों का सेवन करते हैं। तो दोस्तों, मैं आज आपको एक ऐसा नुस्ख़ा बताऊँगा जिसके लिए आपको किसी भी दवाई का इस्तेमाल नहीं करना है। ये आपको अपने घर पे ही नुस्ख़ा आज़माना है। करना क्या है, आपको लेना है 1 चम्मच शहद, साथ में लेना है 1 चम्मच अदरक का रस। इन दोनों को मिलाकर दोस्तों दिन में 2 बार आपको इसका सेवन करना है। आप देखेंगे सेवन करने के तुरंत बाद ही इसका असर शुरू हो जाएगा और आपको इससे